वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया। आज हम लोगों को मिला कुछ खबर, तो डिस्ट्रिक्ट जौनपुर माफिया नंबर 1। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे कफ सिरप। हाँ, कफ सिरप, जो कफ सिरप आपको अक्सर यूज करना पड़ता है, जो आपको अक्सर सर्दियों में जब आपके नाक बंद होते हैं तब आप उन कफ सिरपों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन दोस्तों, कफ सिरप का इस्तेमाल अब दवाओं के लिए नहीं, नशे के लिए होता है, और वो नशा जो जानलेवा होता है। अभी आपने कुछ दिन पहले ही कुछ मासूम बच्चों के चीख पुकार सुनी रही होगी, और उन मासूम बच्चों को दम तोड़ते आपने देखा था। वो था घटना मध्य प्रदेश राजस्थान का, जहां पर दोस्तों कुछ नशीले दवाइयों के कारोबार करने वाले उन राक्षसों के, उन दैत्यों के साम्राज्य को आज हम चुनौती देने वाले हैं। उनकी नशीली दवाई से, उनके उस नशीली दवाइयों के तस्करी से उन मासूमों की जिंदगी चली गई, जिन्होंने ठीक से दुनिया को देखा नहीं था। महज 4 महीने के मासूम बच्चे, 5 महीने के मासूम बच्चे, कुछ महीनों के, कुछ साल के उन मासूम बच्चों की वो दर्द, कुछ बच्चों ने, उनकी मार्मिक तस्वीरें सामने आई थी। वो मार्मिक तस्वीरें आपको अंदर तक हिला देंगी, आपके रोंगटे खड़ी कर देंगे। दोस्तों, उन बच्चों की अपने पिता से पुकार कि पापा मैं घर कब जाऊंगी। लगातार महीनों भर आईसीयू में एडमिट होने के बाद उन मासूम बच्चों ने अपना दम तोड़ दिया था। लेकिन मध्य प्रदेश की सरकार, मोहन यादव की सरकार, और मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला को कोई फर्क नहीं पड़ा। कोई बड़ी कार्रवाई मध्य प्रदेश में नहीं हुई। मध्य प्रदेश में उन अवैध दवाइयों को, जिन्हें पहले से ही बैन कर दिया गया था, कौन लाया, कैसे लाया, उसमें कौन शामिल था, कौन सा बड़ा राजनेता, कौन सा बड़ा व्यक्ति शामिल था, ये बात मध्य प्रदेश सरकार की, मोहन यादव सरकार ने कोई खास जांच नहीं की, कोई परिणाम भी नहीं आया ना। लेकिन मित्रों, उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने, उनकी पुलिस ने उत्तर प्रदेश में एक ऐसे बहुत बड़े गैंग का पर्दाफाश किया है जिसको सुन करके आप हैरान हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश के बाहुबली नेता, जौनपुर के पूर्व सांसद धनंजय सिंह का नाम सामने आ रहा है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में उनके नाम इस नशीली दवाई के तस्करी से जोड़ा जा रहा है, और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जौनपुर के पूर्व सांसद धनंजय सिंह का बात। वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया। आज हम लोगों को मिला कुछ खबर, तो डिस्ट्रिक्ट जौनपुर माफिया नंबर 1। और सरकार को ये भी पता है कि लोकसभा में क्या सांठगांठ हुई थी। बाबू कहा है, उन्हें कहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया बना रही है, जिसमें जौनपुर के पूर्व सांसद भी हैं। दोस्तों, अब सच्चाई इसमें कितनी है, धनंजय सिंह इस मामले में इन्वॉल्व है भी या नहीं है, उनकी इस मामले में कितनी इन्वॉल्वमेंट है, वो तो आने वाले समय में जांच तय कर देगी। लेकिन दोस्तों, जो इसमें इसके मुख्य अभियुक्त हैं, जो मेन किंग पिन दोस्तों हैं, वो वाराणसी का रहने वाला शुभम जायसवाल है और अमित सिंह टाटा। दोस्तों, 18 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में एक अवैध बैन, जिसे उत्तर प्रदेश में बैन मित्रों कर दिया गया है, फेंसिडिल दवाई, जिसे यूपी में बैन किया गया था। एक ट्रक मित्रों 100 करोड़ की आसपास की कीमत वाली वो दवा, एक ट्रक सोनभद्र में पकड़ी जाती है। जब यूपी पुलिस ने उस ट्रक को वहां पकड़ा, उसके बाद उस पर जांच की, तो मामला गाजियाबाद पहुंचा। गाजियाबाद में भी नाम आता है शुभम जायसवाल। फिर वहां से तार पकड़ा गया, कहां हुआ, वाराणसी, वहां भी नाम आता है शुभम जायसवाल। और दोस्तों, शुभम जायसवाल ने अपने नशीली दवाओं के तस्करी को
सिर्फ दोस्तों यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे कई राज्यों में फैला रखा था, अपितु बांग्लादेश, थाईलैंड, दोस्तों कई बाहर के देशों में भी नशीली दवाओं के कारोबार को फैला रखा था। शुभम जायसवाल नशीली दवाओं से पता नहीं कितनों की जिंदगियां बर्बाद करके अपना साम्राज्य खड़ा कर रहा था। मित्रों, शुभम जायसवाल अक्सर हर महीने, अमित सिंह टाटा हर महीने थाईलैंड, पटाया जैसे देशों का दौरा करते थे और मौज मस्ती करते थे, मानो उनका ही साम्राज्य। लेकिन सवाल मित्रों खड़ा होता है कि शुभम जायसवाल जो वाराणसी का रहने वाला है, उसने वाराणसी में रहते हुए इतना बड़ा साम्राज्य कैसे खड़ा कर लिया? दुबई में खुद का होटल बना लिया। दोस्तों, उसके खिलाफ यूपी पुलिस ने लुकआउट नोटिस जारी किया हुआ है। दुबई में होटल बना करके आलीशान जिंदगी जीने वाला शुभम जायसवाल हमेशा ही धनंजय सिंह और सुशील सिंह, बीजेपी के विधायक मौजूदा सुशील सिंह और धनंजय सिंह जो जौनपुर के पूर्व सांसद और बाहुबली हैं, उनसे अपना नाता दिखाता रहा है, उनके साथ अपनी तस्वीरें चलाता रहा है, जिससे उसे प्रशासनिक तौर पर, पुलिसिया तौर पर, पॉलिटिकल तौर पर उसे सपोर्ट मिलता रहे। लेकिन क्या शुभम जायसवाल ने धनंजय सिंह, सुशील सिंह से सामान्य संबंधों का दुरुपयोग किया है? क्या यूं ही धनंजय सिंह और सुशील सिंह का नाम लिया जा रहा है? अब ये तो आने वाला पुलिस की जांच बताएगी। लेकिन दोस्तों, शुभम जायसवाल के इस तस्करी के मायाजाल को, इस नेटवर्क को फैलने में कोई 2 दिन नहीं लगे, कई सालों से हुई मित्रों काम कर रहा होगा। और यूपी में मौजूदा मुख्यमंत्री जो दावा करते हैं कि हमारे यहाँ कोई माफिया पनपने नहीं पाएगा, ठीक है, क्या नशीली दवाओं का तस्करी करने वाले पनपेंगे? उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष वाराणसी के रहने वाले अजय राय ने सवाल खड़ा किया है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पे, जो मुख्यमंत्री कहते हैं कि हम टॉलरेट नहीं करते अपराध को। उन मुख्यमंत्री के उत्तर प्रदेश में और मौजूदा वाराणसी के सांसद नरेंद्र मोदी जी, जो देश के प्रधानमंत्री भी हैं, उनके शहर में इतना बड़ा तस्कर जिसने 100 करोड़ से ज्यादा की नशीली दवाएं बरामद की गई, इतना बड़ा नेटवर्क यूपी में कैसे पनपा, कैसे बढ़ा, कैसे आगे चला, इसकी भी जांच होनी चाहिए। इसमें यूपी के कौन कौन सफेद पोस्ट शामिल हैं, उत्तर प्रदेश के कौन कौन से बड़े नेता, मंत्री या कौन कौन बड़े अधिकारी शामिल हैं, इसका पर्दाफाश होना चाहिए। लेकिन मुझे मित्रों पता है नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। सरकारें अपनी कमियों को कभी दिखाएंगी नहीं। यूपी सरकार के नाक के नीचे इतना बड़ा तस्कर अपना गैंग फैला रहा था, पूरे भारत को नशीली दवाओं की सप्लाई करके उन मासूमों की जिंदगी भी ले रहा था। लेकिन शुभम जायसवाल और जो उसका मित्र दोस्तों हैं टाटा, इन दोनों को दोस्तों कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। हम ऐसी अपेक्षा करते हैं, ऐसी उम्मीद करते हैं। और हाँ, उत्तर प्रदेश पुलिस ने बहुत सराहनीय काम किया है। जो काम राजस्थान की पुलिस नहीं कर पाई, जो काम मध्य प्रदेश की पुलिस दोस्तों नहीं कर पाई, वो काम उत्तर प्रदेश की पुलिस एसटीएफ ने किया। यूपी एसटीएफ को बहुत बहुत धन्यवाद। और हम उम्मीद करते हैं यूपी के मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी इस मामले पर कड़ा रुख अपनाएंगे और जितने भी लोग इसमें दोषी होंगे सभी को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। लेकिन मित्रों, उन मासूमों की जिंदगी को वापस तो हम नहीं कर पाएंगे, नहीं हो पाएंगे, लेकिन अपेक्षा करते हैं कि इसी तरह मध्य प्रदेश की पुलिस भी कार्रवाई करेगी और जो कोडीन कफ सिरप से कई मासूमों जो जिंदगी गई थी, जान मित्रों गई थी, उस जान की भी कीमत होनी चाहिए। और मध्य प्रदेश पुलिस को भी, सरकार को भी इसी तरीके से पहल करके जो मध्य प्रदेश के तस्कर हैं, उस तस्करी में जो शामिल थे उनका भी, और जो अधिकारी शामिल थे उनका भी सही इलाज होना चाहिए दोस्तों,
तभी उन मासूम बच्चों की आत्मा को शांति मिलेगा। उन माँ बाप पे दोस्तों क्या बीता होगा, उन परिवारों पर क्या बीता होगा जिनके घरों के मासूम बच्चे गए, जिनके घरों के वो मासूम किलकारियाँ हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गई। ये जो मार्मिक, जो ये इमोशनल चीज़ें हैं, शायद उन नेताओं को, उन अरबपतियों को, उन खरबपतियों को, बड़े बड़े पदों पर बैठे लोगों को समझ में नहीं आई। क्यों? क्योंकि वो सत्ता और पैसे के नशे में चूर हैं। उनको मानवीय वैल्यूज, मानवीय चीज़ें समझ में नहीं आती। लेकिन मित्रों, जनहित इंडिया हमेशा ही सत्य के लिए खड़ा रहा है और खड़ा रहेगा। देश हमेशा ही आम लोगों का है, नेताओं का नहीं है। नेता जनता के नौकर होते हैं, उन्हें जनता के मालिक बनने का गुरूर या घमंड नहीं करना चाहिए। जय हिंद, जय भारत।